लो भाई देखो, ये आया सैमसंग का फ्लिप 6। डिस्प्ले नहीं आती इसके अंदर। ये भी पत्ते की दिक्कत है फ्लिप 6 में मेरे भैया। अब इसका चेंज करेंगे। लो भाई देखो, जेड फ्लिप 6 पत्ता नया लगा दिया है, डिस्प्ले आ रही है देखो। इस तरीके से पूरा पैक कर देते हैं मेरे भाई, प्रॉपर गैस कट से लगा के काम करके देंगे। फिनिशिंग पूरी साफ प्रॉपर मिलेगी। ये जो टेप लगा रखी है साइड रिंग को चिपकाने के लिए लगा रखी है, निकाल के बिल्कुल साफ चमकता हुआ फोन मिलेगा इसमें। भाई किसी भाई को कराना हो तो नीचे नंबर दिया गया, कॉन्टैक्ट करो। एनके मोबाइल रिपेयरिंग।